दोस्तों क्या होगा अगर इस बड़ा से रोड रोलर के सामने प्लास्टिक की 50,000 रैप लेयर लगा दे तो क्या रोड रोलर इसे तोड़ पाएगा। चलिए देखते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले हम इस प्लास्टिक की रैप लेयर को तैयार कर लेते हैं। तो तब तक आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आप देख सकते हो रैप लेयर कंप्लीट हो चुका है और रोड रोलर भी आ चुका है। तो आप देख सकते हो हमारे रोड रोलर को थोड़ा टाइम लगा लेकिन रोड रोलर जीत गया।